आस्थाए ड्रॉप बहुत ही बेनिफिशियल है। अगर आपको डिफ़िकल्टी हो रही है ब्रीथिंग में, या ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है, या रिकरेंट अटैक हो रहा है कफ कोल्ड का, तो आप इसकी 10 बूंद सुबह शाम गुनगुने पानी में ले सकते हैं। आप इसे भाप भी ले सकते हैं, कुछ बूंद आप गर्म पानी में डाल के इसका स्टीम भी ले सकते हैं। धीरे धीरे रेगुलर यूज़ से आपकी जो प्रॉब्लम्स हैं वो परमानेंट रिज़ॉल्व होना शुरू हो जाएगी।